LG और सैमसंग दोनों ही ब्रांड की वॉशिंग मशीन काफी ज्यादा डिमांड में रहती है। ऐसे में अगर आप अपने लिए एक बेस्ट बजट फ्रेंडली टॉप लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन खरीदना चाहते हैं और आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर इन दोनों ही ब्रांड में से आपको कैसे खरीदना चाहिए, तो दोस्तों आज का ये जो वीडियो है वो आपकी सारी दुविधा दूर करेगा। क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको LG और सैमसंग की 8 kg 5 स्टार टॉप लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बीच में डिटेल कंपैरिजन करके बताऊंगा, जिसमें हम इन दोनों ही वॉशिंग मशीन के एक एक फीचर को साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे। साथ ही मैं आपको बताऊंगा प्रॉस एंड कॉन्स यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में, जिससे कि आपको काफी हद तक आसानी हो जाएगी इन दोनों ही वॉशिंग मशीन में से एक बेस्ट अपने लिए चूज करने में। फ्रेंड्स, इन दोनों ही वॉशिंग मशीन का कंपैरिजन वीडियो हम ऐसे ही नहीं बना रहे हैं। इन दोनों ही मशीन्स को पहले हमने खरीदा है, उसके बाद हमने इनको टेस्ट भी किया है, यानी कि कपड़े वॉश करके भी देखे हैं। और इनके ऊपर दोस्तों आपको हमारे चैनल पर डेमो वीडियो भी देखने को मिल जाएगा। डेमो वीडियो के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिसकी हेल्प से आप इन दोनों ही मशीन को कैसे ऑपरेट कर सकते हैं उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन ले पाएंगे। यानी कि हम पहले एक्सपीरियंस खुद करते हैं, उसके बाद ही आपके लिए एक डिटेल वीडियो बनाते हैं ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक बेस्ट प्रोडक्ट को चूज करने में। ऐसे में फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट केवल इतनी है कि आप हमारे द्वारा दी गई डिस्काउंट एफिलिएट लिंक से ही खरीदें। आपको वहां पर बैंक के क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के ऊपर कैशबैक ऑफर्स मिल जाएंगे। और अगर आप हमारी एफिलिएट लिंक से अगर परचेस कर लेते हैं तो आपकी प्रोडक्ट की प्राइस तो वही रहेगी, लेकिन आप इनडायरेक्टली हमारे चैनल की काफी ज्यादा फाइनेंशियली हेल्प कर देंगे। अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे द्वारा दी गई एफिलिएट लिंक से ही परचेस करें। LG और सैमसंग की वॉशिंग मशीन के बीच में डिटेल कंपैरिजन करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वॉशिंग मशीन किलो के साइज में आती है, जैसे कि 6 kg, 7 kg और 8 kg। ऐसे में आपको कपड़े वॉश करने के लिए कितने किलो की वॉशिंग मशीन खरीदना चाहिए, तो वीडियो के स्क्रीन पर दोस्तों मैंने एक इन्फॉर्मेशन आपको दी है, जहां पर आपको कितने लोगों के कपड़े डेली वॉश करना है उस हिसाब से वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी की साइज भी दी है। तो आप इस वीडियो को पॉज करें और अपने लिए एक सही कैपेसिटी की वॉशिंग मशीन चूज करें। लेकिन दोस्तों आप और भी जानना चाहते हैं कि आखिर आपको अपने लिए कौन से टाइप की वॉशिंग मशीन खरीदना चाहिए, जैसे कि सेमी ऑटोमेटिक, टॉप लोड या फिर फ्रंट लोड। एक वॉशिंग मशीन में कपड़े लोड करते समय आपको किन किन बातों के बारे में पहले पता होना चाहिए, साथ ही उस वॉशिंग मशीन के अंदर कौन कौन से ऐसे रिक्वायर्ड फीचर होना चाहिए जिससे कि मशीन से आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी मिले। तो दोस्तों इस टॉपिक के ऊपर आपको हमारे चैनल पर एक कंप्लीट वॉशिंग मशीन बाइंग गाइड वीडियो मिलेगा। आपको ये वीडियो वॉशिंग मशीन खरीदने से पहले एक बार जरूर देखना चाहिए। इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब आते हैं हमारे मेन मुद्दे पर, वो है LG और सैमसंग की 8 kg 5 स्टार टॉप लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का कंपैरिजन। दोस्तों इन दोनों ही वॉशिंग मशीन में आपको 700 RPM की स्पिन स्पीड मिलेगी। और स्पिन स्पीड से हमारा मतलब ये होता है कि एक वॉशिंग मशीन में जितनी ज्यादा स्पिन स्पीड यानी कि जितने ज्यादा RPM होता है, वो मशीन आपके कपड़ों को वॉश करने के बाद, रिंस करने के बाद यानी कि खंगालने के बाद उतना ही फास्ट उन्हें निचोड़कर ड्राई करती है। वहीं मोटर की अगर मैं बात करूं तो इन दोनों ही मशीन में आपको इन्वर्टर मोटर मिल जाती है, जिसे कि सैमसंग में डिजिटल इन्वर्टर मोटर कहा जाता है, जबकि LG में इसे स्मार्ट इन्वर्टर मोटर कहा जाता है। ये दोनों ही मोटर दोस्तों कपड़े वॉश करते समय काफी कम नॉइस करती है और अच्छी खासी पावर सेविंग भी आपको प्रोवाइड करती है। वहीं ड्रम टाइप की बात करें तो LG की मशीन में आपको टर्बो ड्रम मिलता है, जबकि सैमसंग की मशीन में आपको डायमंड ड्रम मिलता है। लेकिन कॉमन बात यह है कि ये दोनों ही ड्रम स्टेनलेस स्टील के बने हुए हैं और काफी मजबूत है, जिससे कि आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी का एक्सपीरियंस होता है। इन दोनों ही मशीन में आपको टब क्लीन का फीचर भी मिल जाता है, यानी कि आपको एक सेपरेट वॉश साइकिल मिलेगी, जिसके थ्रू आप मशीन के टब को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर सकते हैं। और टब क्लीन आपको 30 से 50 वॉश साइकिल के बीच में एक बार यूज करना ही है। अगर आपके यहाँ हार्ड वाटर आता है तो दोस्तों ऐसे में आप 30 से 40 वॉश साइकिल के बीच में एक बार टब क्लीन करें। वहीं अगर आपके यहाँ म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का पानी आता है तो ऐसे में आपको 40 से 50 वॉश साइकिल के बीच में एक बार टब क्लीन जरूर करना चाहिए। टब क्लीन करने के लिए इन दोनों ही ब्रांड में आपको डिस्केलिंग पाउडर मिल जाएंगी, जिसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इन डिस्केलिंग पाउडर की हेल्प से आप इन दोनों ही मशीन के टब को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर पाएंगे। इन दोनों ही मशीन में आपको ऑटो रिस्टार्ट का फीचर भी मिल जाता है, जिसे कि हम मेमोरी बैकअप फीचर भी कहते हैं। और ये फीचर दोस्तों काफी काम का है। जब भी आप मशीन में कपड़े वॉश करते हैं, मान के चलें, और बीच में इलेक्ट्रिसिटी यानी कि लाइट चली जाए, तो दोस्तों जब कभी भी इलेक्ट्रिसिटी यानी कि लाइट वापस आएगी तो मशीन आपके कपड़े वापस वहीं से वॉश करना शुरू करेगी जहां पर पहले उसने इलेक्ट्रिसिटी जाने पर स्टॉप किए थे। ऐसे में आपके समय की बचत होती है, पानी की बचत भी होती है और वॉश साइकिल मशीन दोबारा शुरू नहीं करती है। इन दोनों ही मशीन में आपको लेंट फिल्टर, जिसे कि हम मैजिक फिल्टर कहते हैं, ये भी मिल जाता है। और लेंट फिल्टर और मैजिक फिल्टर एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी में काफी हेल्प करता है।
और लिंट फिल्टर की अगर मैं साइज की बात करूं तो LG की मशीन जो मार्केट में आती है अप टू 8.5 kg तक, उसमें आपको लिंट फिल्टर साइज में थोड़ा सा छोटा मिलेगा, जबकि सैमसंग की मशीन में आपको लिंट फिल्टर साइज में थोड़ा सा बड़ा मिल जाता है। लिंट फिल्टर को फ्रेंड्स आपको 7 से 10 दिनों में एक बार बाहर निकालना है, उसे अच्छी तरीके से साफ करना है और दोबारा लगाना है। ऐसा आपको करने की जरूरत इसलिए है क्योंकि मशीन में लगातार कपड़े वॉश करने पर लिंट फिल्टर के ऊपर कपड़ों के रुएं और मेल जमा हो जाता है, इसलिए आपको एक अच्छी वॉशिंग क्वालिटी के लिए टाइम टू टाइम साफ करके वापस से लगाना है। अब बात करते हैं इन दोनों ही वॉशिंग मशीन के वॉशिंग प्रोग्राम यानी कि वॉश साइकिल के बारे में। तो सैमसंग में आपको 8 kg सेगमेंट में 2 टाइप की वॉशिंग मशीन मिलती है। एक मशीन में आपको 8 वॉशिंग प्रोग्राम मिलेंगे, जबकि दूसरे में आपको 10 वॉशिंग प्रोग्राम मिलेंगे। जिस मशीन में आपको 10 वॉशिंग प्रोग्राम मिल रहा है वो मशीन आपको वाईफाई इनेबल फीचर के साथ मिल जाती है, यानी कि उस मशीन का पूरा कंट्रोल आप अपने मोबाइल पर भी ले सकता है और इसके लिए सैमसंग की स्मार्ट थिंग ऐप को आपको अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करना होता है। वहीं इस मशीन में आपको वाटर स्प्रे का फीचर भी मिलता है, यानी कि जब भी आप मशीन में कपड़े वॉश करेंगे तो मशीन के टॉप से वाटर स्प्रे होगा, जिससे कि आपके कपड़े बहुत अच्छी तरीके से वॉश होंगे। इस मशीन में आपको डुअल स्टॉर्म पल्सेटर भी मिल जाता है। वहीं जिस मशीन में आपको 8 वॉशिंग प्रोग्राम मिलता है उसमें आपको वाईफाई इनेबल का फीचर नहीं मिलता, साथ ही आपको वाटर स्प्रे का फीचर भी नहीं मिलता। सैमसंग के इन वॉशिंग मशीन पर आपको 2 साल की ओवरऑल प्रोडक्ट पर वारंटी मिल जाती है, वहीं 20 साल की मोटर पर। वहीं LG में भी आपको इस कैटेगरी में 2 टाइप की मशीन मिलेगी। अब इनमें डिफरेंस क्या है उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, पहले मैं इनके फीचर्स आपको एक्सप्लेन कर देता हूं। इन दोनों की मशीन में आपको पंच प्लस 3 पल्सेटर मिलेगा, जिसमें आपको एक मेन पल्सेटर बीच में मिल जाता है और साइड में छोटे छोटे 3 मिनी पल्सेटर मिलता है, जिसकी हेल्प से आपके कपड़े बहुत अच्छी तरीके से वॉश होते हैं। इन दोनों ही मशीन में आपको स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर भी मिल जाता है। वही वॉश साइकिल की बात करूं तो दोनों ही टाइप की मशीन में आपको 8 वॉशिंग प्रोग्राम मिलेंगे। वही अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो डिफरेंस ये है कि जो प्रीमियम सेगमेंट यानी कि जो ज्यादा प्राइस की वॉशिंग मशीन है उसमें आपको जेट स्प्रे का फीचर मिल जाता है, यानी कि मशीन के टॉप में आपको स्प्रे का फीचर मिलेगा जो कि कपड़े वॉश करते समय कपड़ों के ऊपर पानी का स्प्रे करेगा। इसके अलावा उस मशीन में आपको सॉफ्ट क्लोजिंग डोर मिलता है, यानी कि जो डोर आपको टॉप में मिलेगा वो ऑटोमेटिकली क्लोज होता है, उसे आपको फोर्सफुली क्लोज करने की जरूरत नहीं होती है। अब हम डिफरेंस की बात करें तो एक मॉडल दोस्तों नॉर्मल आता है जिसमें आपको सॉफ्ट क्लोजिंग डोर नहीं मिलता, साथ में ये उस मॉडल के अंदर आपको जेट स्प्रे का फीचर भी नहीं मिलता। तो ये 2 फीचर के डिफरेंस आपको इन दोनों ही मॉडल के अंदर देखने को मिलेंगे। जो प्रीमियम सेगमेंट का मॉडल है उसके अंदर आपको जेट स्प्रे और सॉफ्ट क्लोजिंग डोर दोनों ही मिल जाता है। वहीं अगर हम प्राइस की बात करें तो सैमसंग की मशीन के अंदर जिसमें आपको 8 वॉशिंग प्रोग्राम मिलता है उसकी फिलहाल करंट प्राइस है 17,990 रुपए। वहीं जिस मशीन के अंदर आपको 10 वॉशिंग प्रोग्राम मिलता है उसे आप फिलहाल खरीद सकते हैं 22,990 रुपए में। वहीं LG की मशीन की अगर हम प्राइस की बात करें तो LG में जो नॉर्मल मॉडल आता है उसकी फिलहाल करंट प्राइस है 18,990 रुपए। वहीं प्रीमियम सेगमेंट का जो मॉडल आता है उसे फिलहाल आप खरीद सकते हैं 23,990 रुपए में। दोनों ही वॉशिंग मशीन की फ्रेंड्स मैंने आपको बेस्ट बाइंग लिंक दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। लेटेस्ट प्राइस एंड फीचर के लिए आप बेस्ट बाइंग लिंक को जरूर चेक करें। अब हम बात करते हैं इन दोनों ही वॉशिंग मशीन के प्रॉस एंड कॉन्स की, जिसमें सबसे पहले हम सैमसंग की मशीन की बात करेंगे। तो इस मशीन में कमी यह है कि आपको जो पल्सेटर मिलेगा वो नॉर्मल टाइप का ही मिलेगा, लेकिन इससे वॉशिंग क्वालिटी पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन कमी है तो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। वहीं दोस्तों अगर मैं फायदों की बात करूं तो काफ़ी सारे फायदे हैं। फायदे यह है कि ये मशीन आपको एक अच्छी बिल्ट क्वालिटी की मिल जाती है, वॉशिंग क्वालिटी भी आपको इस मशीन की काफ़ी बढ़िया मिलती है और आफ्टर सेल सर्विसेज का सपोर्ट भी आपको सैमसंग की ओर से काफ़ी बढ़िया ही मिल जाता है। वहीं LG की वॉशिंग मशीन के प्रॉस एंड कॉन्स की बात करें तो इस मशीन में कमी यह है कि आपको जो लेंट फिल्टर मिलेगा वो कंपेयर टू सैमसंग की वॉशिंग मशीन के मुकाबले साइज में थोड़ा सा छोटा मिलेगा, लेकिन इसका इंपैक्ट आपकी वॉशिंग क्वालिटी पर बिल्कुल नहीं आता है। वहीं अगर हम फायदों की बात करें तो काफ़ी सारे फायदे हैं। ये मशीन भी आपको एक अच्छी बिल्ट क्वालिटी के साथ मिलेगी, इसमें आपको सारे रिक्वायर्ड फीचर्स मिल जाता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट LG की जो आफ्टर सेल सर्विसेज है उसका सपोर्ट आपको LG की ओर से काफ़ी बढ़िया मिलता है, क्योंकि LG में इनके खुद के बंदे होते हैं, यानी कि ऑन पेरोल बंदे ही जो है वो LG में हायर किए जाते हैं और टेक्नीशियन काफ़ी स्किल्ड होता है जो कि आपको आफ्टर सेल सर्विसेज में सपोर्ट काफ़ी बढ़िया प्रोवाइड करता है। इन दोनों ही मशीन में आपको एक कॉमन कौन मिलेगा, वो यह है कि इन मशीन के साथ में आपको एक रेट मेश कवर मिलता है जिससे कि मशीन के बॉटम में इंस्टॉल किया जाता है। अगर आपके यहाँ चूहों का बहुत ज़्यादा आतंक है, यानी कि बड़े बड़े चूहे हैं, तो ऐसे में आपकी मशीन इस रेट मेश कवर से बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि प्लास्टिक मटेरियल का बना हुआ ये रेट मेश कवर उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है और चूहे इसे आसानी से डैमेज कर सकते हैं। ऐसे में इस समस्या का समाधान क्या है?
समस्या का समाधान यह है कि मार्केट में लोहे वाली मच्छर की जालियां आती है, उसे आप टेक्नीशियन से रिक्वेस्ट करके मशीन के बॉटम में इंस्टॉल करा सकते हैं। वहीं लोहे वाली मच्छर की जाली के स्टैंड भी आता है, तो आप उन्हें भी यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा डिटेल कंपैरिजन एलजी और सैमसंग की टॉपलर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के बीच में। मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो और आपके लिए यूजफुल रहा हो, तो प्लीज आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके कमेंट का आपको रिप्लाई करने में। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।